चंद दिन पहले मैंने आपके साथ वीडियो शेयर की थी गाड़ियों के इंजन के बारे में, जो कि फैसलाबाद में हम मौजूद थे। तो आज भी हम फैसलाबाद में मार्केट में मौजूद हैं। तो आपको दिखाते हैं। आप 660 सीसी गाड़ियों के इंजन के बारे में परेशान है कि इंजन ऑयल कम करती है, आप रिपेयरिंग के चक्कर में पड़ जाते हैं। रिपेयरिंग के चक्कर में आपने डल के आपने इतना ही खर्चा कर लेना है जितना आपका नए पे खर्चा होता है। इंजन की हालत आपको चेक करवाते हैं। जापान से चले ये इंजन है, अभी तक ओपन नहीं हुए। दिखाएं करीब से जरा, ये भी इंजन स्टार्टिंग से ये शुरू हो जाएं। ये सारे इंजन जो पड़े हैं ये सारे जैपनीज मॉडलों के हैं और एक से एक इंजन बढ़ के है। अपनी बैक साइड पे भी आप चेक करवा सकते हैं। ये गाड़ियों के इंजन आपको जो भी मिलेंगे जैपनीज में मिलेंगे और टर्बो में भी आपको इंजन अवेल हो जाएंगे। सारे इंजन चेक करवा दें जरा, पूरी शॉप में चेक करवाएं। जैपनीज मॉडलों के टोटल इंजन पड़े हुए हैं। आपको 660 सीसी में कोई भी इंजन चाहिए तो आप दिए गए नंबर 0308873424 पे रब्ता कर सकते हैं। चाहे आपकी गाड़ी मिनी कैब है, इसके बाद निसान क्लिपर है, मिस्टोबिशी की कोई गाड़ी है, सुजुकी की एवरी है, चांद आल्टो है, कोई भी गाड़ी है सुजुकी की है, तो उसका इंजन, गियर, कंप्यूटर, वायरिंग टोटल आपको यहाँ से अवेल हो जाएगी। अलशीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार इसी गुजरावाला रोड, जुनाचौक, अल्लाह हाफिज़।